हाय फ्रेंड्स, दिस इज एस बी ट्रैकर चैनल। इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ डेल इंस्पिरियन प्लैटिनम की साउंड प्रॉब्लम, जो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें प्रॉब्लम्स आती है तो ज़्यादा दिक्कत भी पड़ती है बंदों को, बार बार उसके पास जाते हैं दुकानों के पास। इसलिए मैं एक वीडियो ले आया हूँ आपके सामने। ठीक है, ये बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन है, एंड तक देखिए, ज़रूर सब्सक्राइब करिए। ये है दोस्तों डेल इंस्पिरियन इंटेल प्लैटिनम गोल्ड है। ठीक है दोस्तों, 3000। ठीक है दोस्तों, इसमें है अक्सर प्रॉब्लम आती है साउंड की, जो आउटपुट साउंड होता है स्पीकर से, हेडफोन से, वो नहीं चल पाता है। ये छोटा सा काम करना है। ठीक है दोस्तों, यहाँ टाइप है टू सर्च। ठीक है दोस्तों, इसमें जाओ, टाइप करो कंप्यूटर मैनेजमेंट। कंप्यूटर मैनेजमेंट के ऊपर अंदर गया, इसमें है डिवाइस मैनेजर। इसमें से ऑडियो इनपुट्स एंड आउटपुट्स। ठीक है दोस्तों, बढ़िया से देखो, ऑडियो आउट इनपुट्स एंड आउटपुट्स। इसमें जाओ, डबल क्लिक और नीचे स्पीकर्स टू हाई। ठीक है दोस्तों, इसमें जाओ, यहाँ ज़रूर लेफ्ट क्लिक दे दो, अपडेट ड्राइवर करो और सर्च ऑटोमेटिकली ये नहीं करना है। ब्राउज माई कंप्यूटर डिवाइस सॉफ्टवेयर, इसको कर देनी, और लेट मी पिक फ्रॉम ए लिस्ट ऑफ अवेलेबल ड्राइवर्स ऑन माई कंप्यूटर, इसको करनी। फिर इसके बाद ऑडियो ग्राफिक सॉफ्टवेयर, नेक्स्ट। बस हो गया दोस्तों, इतना ही करो, आपका हेडफोन चल जाएगा, स्पीकर चल जाएगी। धन्यवाद दोस्तों, ज़रूर सब्सक्राइब करिए।